तो भाई लोग जो 10R को सिस्टम बोलते हो ना आप, एक बार इसको चेक करो। ये है डुकाटी की V4S। और जो ये बाइक है ना, वो तो चलो बाइक की प्राइसिंग तो छोड़ो, हालांकि इसमें लगा हुआ है एक्रापोविक टाइटेनियम एग्जॉस्ट। मतलब इस एग्जॉस्ट के बदले में एक 10R आ जाती है पूरी की पूरी, जितने का ये एक एग्जॉस्ट है। यकीन नहीं होता सही में भाई, मतलब सिस्टम की बात कर रहे हो, इसके एक एग्जॉस्ट में पूरी की पूरी एक सुपर बाइक आ जाती है। एक नई Z900 या फिर एक ओल्ड 10R वगैरह। और दिस इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल मशीन गाइस।